एक छोटे बच्चे की बुक दिखाता हूँ जो कोई स्कूल का पार्ट नहीं है। 3 साल का बच्चा भी उसे समझ सकता है। इस बुक का नाम है द लिटिल इंजन दैट कुड। तो इस बुक की स्टोरी बहुत सिंपल है पर बहुत मोटिवेशन है कि एक छोटा इंजन वो काम करता है जो बड़े बड़े इंजन मना कर देते हैं। और इंटरेस्टिंग बात ये है कि मुझे ये बुक एक लाइब्रेरियन ने सजेस्ट की और उसने बोला कि हम बच्चों को ऐसी बुक इंट्रोड्यूस करते हैं कि जिनसे उनका मोटिवेशन बढ़े और कॉन्फिडेंस भी बढ़े। तो आप लोग अपने बच्चों के लिए कैसे बुक चूज़ करते हैं मुझे कमेंट्स में बताइए।